क्या आप जानते हैं भारत में सर्दियों के मौसम में यमुना जैसी नदियों का हाल कुछ ऐसा हो जाता है। लेकिन ये सफेद सी चीज पानी के ऊपर जमी हुई बर्फ नहीं है बल्कि केमिकल वाला झाग है। लेकिन ये झाग हमेशा सर्दियों के मौसम में ही सबसे ज्यादा क्यों बनता है? और तो और ये झाग पानी के साथ साथ हवा को भी प्रदूषित करता है। आखिर कैसे, चलिए जानते हैं। दोस्तों, यमुना जैसी नदियों में ये झाग 3.5 बिलियन लीटर से भी ज्यादा सीवेज को छोड़ने पर बनता है। और बारिश के मौसम में यमुना के पानी में तेज बहाव के कारण गंदा पानी एक जगह रुक नहीं पाता है, जिसकी वजह से ये झाग भी नहीं बन पाते हैं। लेकिन सर्दियों का मौसम आते आते पानी बहुत ही कम हो जाता है। साथ ही ठंडा तापमान झाग को फैलने की जगह स्थिर कर देता है। साथ ही इस पानी से हवा में भी प्रदूषण फैलता है, क्योंकि गंदे पानी से कई सारी गैसें निकलती है। और जब गंदा पानी भाप बनकर उड़ता है तो भी ये वायु प्रदूषण का कारण बनता है।